हे गाइस, जिस प्रोडक्ट के बारे में आज आपको बताने वाली हूँ बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है वो। ठीक है गाइस, ये है पतंजलि का च्यवनप्राश। गाइस अगर आप इसको नहीं लेते तो लेना स्टार्ट कर दीजिए फटाफट से और अपने बच्चों को भी देना स्टार्ट कर दी। गाइस इसके बहुत सारे बेनिफिट है। अगर बेनिफिट की बात करूँ तो बहुत बहुत सारे इसके बेनिफिट है। अगर आप इसकी पूरी इन्फॉर्मेशन चाहते हैं, पूरे इसके बेनिफिट के बारे में जानना चाहते हैं तो गाइस कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए, मैं आपको इसके ऊपर पूरा ब्लॉग बना दूंगी। सो गाइस अगर आप इसको नहीं लेते हैं तो आप इसको लेना स्टार्ट कर दें और अपने बच्चों को भी देना इसको स्टार्ट कर दे। गाइस सबसे पहले तो अगर आपको खांसी जुकाम की जैसी प्रॉब्लम सर्दियों में ज्यादा रहती है या आपके बच्चों को ज्यादा रहती है तो इसको लेना स्टार्ट कर दे। 6 साल के ऊपर के बच्चों को आप इसको देना स्टार्ट करें और आप भी इसका लेना यूज करना स्टार्ट कर दे। सो गाइज अगर आपको खांसी जुकाम सर्दी इन चीजों की प्रॉब्लम है तो गाइज इसको जरूर ऐड करें सर्दियों में। अगर नहीं लेते तो दूध के साथ इसको लेना स्टार्ट कर दो। अगर पूरी इन्फॉर्मेशन इसकी चाहिए गाइज, इसके ऊपर एक पूरा ब्लॉग बताऊंगी क्योंकि शॉर्ट्स के अंदर इतनी सारी इन्फॉर्मेशन आपको अभी नहीं बता सकती हूँ इसके क्या क्या बेनिफिट है। तो सर्दियों में गाइज अगर आप इसको नहीं लेते हो तो इसको लेना स्टार्ट कर दो या आपके नियर अबाउट पतंजलि स्टोर से आपको अवेलेबल हो जाएगा।